गांव के किनारे किसान का हरा भरा केले का बाग था। हर सुबह उसे देखने जाता। एक दिन उसने देखा पेड़ से केले गायब हो रहे हैं। उसने सोचा आज चोर को पकड़ कर रहूंगा। वह झोपड़ी में छिपकर नजर रखने लगा। जैसे ही सूरज निकला एक तोता फुर्ती से आया और केले तोड़ने लगा। किसान चुपचाप पीछे पीछे गया। झाड़ियों के पार उसने देखा तोता पत्तों से घोंसला बना रहा था। घोंसले में छोटे अंडे रखे थे। किसान मुस्कुराया, अरे ये चोरी नहीं, अपने बच्चों के लिए मेहनत कर रहा है। उसने बाग में कुछ केले अलग से रख दिए। अब से ये तुम्हारा हिस्सा है। दोस्त, तोता खुश नहीं था क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।